हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग। आप सब कैसे हैं? अच्छे रहिए, उम्मीद करती हूँ अच्छे रहिए, स्वस्थ रहिए और मेरे चैनल वीडियो पर बने रहना। आज मैं बनाने जा रही हूँ क्योंकि मेरा गला का ये एक हो गए लगभग 20-25 दिन मेरे गला खराब होने के कारण मैं बनाने जा रही हूँ काढ़ा। इसमें मैं डाली चाय पत्ती डाली काढ़ा बनाने के लिए क्या क्या डाल रही हूँ। ये हो गया गुड़, चाय पत्ती डाल दिए, पानी ले लिए अपने हिसाब से 2-3-4 कप जैसे बना के रख दो पीने के लिए, गर्मा गर्मा के पियो। और मैं हल्दी डाल दी है, आधा चम्मच लगभग। तुलसी के पत्ते ले लिए और अजवाइन अजवाइन ले लिए और काली मिर्च, लौंग, अदरक। इसको मैं अजवाइन और मेथी को मैं डाल दी, इसको कूटी नहीं। तुलसी पत्ता भी डाल दिए और तेज पत्ता ले लिए, इसको भी डाल देते हैं। और अदरक, इलायची, लौंग, काली मिर्च को मैं अच्छी तरह से कूट लेते हैं। ये है दालचीनी जिसे बोलते हैं, दालचीनी ले लिए क्योंकि ये मेरे गले के लिए फायदेमंद होता है। ये थोड़ा गर्म होता है। अब इसको सारे कूट ली हूँ, इसको डाल दे। इसको 5 मिनट उबालेंगे धीमी आंच पर, क्योंकि इसकी जितनी है ना, इसकी कुछ देरी पकेगी तो इसके पानी में जो रहेगा पानी में आ जाएगा इसका उबाल। अच्छे से पकाऊंगी, खांसी के लिए, गले के लिए फायदेमंद होता है। अब इसको 5 मिनट तक उबाल ली। क्योंकि दवाइयों से बहुत परेशान हो गई हूँ, बहुत दवाई हर जगह के लिए, आराम ही नहीं हुआ गला। मेरा काढ़ा बन गया और नमक थोड़ा से डाल देते हैं। नमक भी डाल दी थी थोड़ा से, जो गले में खराश होती है, कीटाणु मारता है। मेरा काढ़ा बन के तैयार हो गया। अब इसको छन्नी से मैं छान लेते हैं क्योंकि मेरे घर में मेरे हस्बैंड का भी गला खराब हो गया, उनकी भी जुकाम और गले खराब हो गए। और जो बचा है इसको बोतल में भर के रख दूंगी क्योंकि फिर थोड़ी देर में इसे पी लूँगी। दिन भर में 2 बार पीऊँगी तो आराम हो सकता है गला। थोड़ा बहुत तो फायदा ही है, 1-2 दिन तो लगेगा ही। अब जैसे जैसे दवा भी लाओ डॉक्टर के यहाँ से, वहाँ भी 2-3 दिन लग जाते हैं। वैसे घरेलू नुस्खे में भी, इसमें भी तो टाइम ही लगता है क्योंकि दवाई से बहुत परेशान हो गई थी। जो बच्चा है इसको बोतल में रख देती हूँ, फिर थोड़ी देर में इसे पी लूँगी। हेलो दोस्तों, मेरा काढ़ा बन के तैयार हो गया।